अस्सलाम वालेकुम माय डियर व्यूवर्स। मैं अब्दुल कयूम DHA लाहौर कैंट फेज़ 8 कमर्शियल ब्रॉडवे से। मेरी आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो एक कनाल घर की मुकम्मल तैयारी करें तो उसके क्या अखराजात आएंगे मई 2025 में। तो आइए वीडियो शुरू करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए और बेल के बटन को दबा लीजिए ताकि आने वाली जो नई वीडियो है वो आपको बआसानी मिल सके। तो शुरू करते हैं अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। अस्सलाम वालेकुम माय डियर व्यूवर्स, आज आपको बताएंगे एक कनाल का डबल स्टोरी ग्रे वर्क बनाएं तो उसके क्या अखराजात आएंगे और अगर उसकी मुकम्मल तैयारी करें तो क्या अखराजात आते हैं। तो आइए वीडियो शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज आपको डिटेल बताते हैं इसकी क्या क्या इसके अखराजात आ रहे हैं। नंबर 1 पे ईंट अव्वल क्वालिटी की है और ये 1,65,000 लग रही है ईंट। 1,65,000 ईंट लगाते हैं तो इसमें जो हमारे अखराजात आ रहे हैं 18,500 रेट है, 30,52,500। नंबर 2 पे रेत रावी आ जाएगी 10,500 इसका टोटल क्यूबिक फुट पैमाइश है। 55 पे रेट है, 5,77,500 बनेंगे। नंबर 3 पे बजरी क्रश है और बजरी क्रश 450 4500 क्यूबिक फुट लगेगी। 170 पे रेट है, 7,75,200 बनेगी। नंबर 4 पे सीमेंट मैपल लीफ है, 1650 बैग लग रहे हैं। 1470 पे रेट है, 24,25,500 रुपये इसकी एक कॉस्ट आती है। और इसी तरह अगर हम नंबर 5 पे देखें तो नंबर 5 पे स्टील ग्रेड 60 है, इसकी टोटल पैमाइश 11,000 kg लग रही है। 260 रुपये रेट है, 28,60,000 रुपये बनेंगे। नंबर 6 पे शटरिंग स्टील प्लेट है, 5,000 शटरिंग है हमारी स्क्वायर फीट, 50 रुपये रेट है, 2.5 लाख रुपया बनेगा। नंबर 7 पे रोडी बजर स्टोन है, 900 क्यूबिक फीट लग रहा है, 100 रुपये रेट है, 90,000 रुपये लगेंगे। नंबर 8 पे खुदाई भर्ती गसू फिलिंग है, 18,000 क्यूबिक फीट लग रहा है, 23 रुपये रेट है, 4,14,000 रुपये बनेंगे। नंबर 9 पे बिचुमिन केमिकल है, 650 रुपये रेट है और 115 रुपये पर RFT इसकी प्राइस है, 74,750 रुपये बनेंगे। नंबर 10 पे इलेक्ट्रिकल कंड्यूट्स हैं, 2,75,000 रुपये में आएंगे। नंबर 12 में सैनिटरी पाइप ठंडे गर्म पानी के पाइप है, 13 लाख रुपये ये लग जाएगा। नंबर 13 पे प्लम्बर लेबर आ जाएगी 2.5 लाख रुपया। नंबर 14 पे पॉलीथीन शीट है 9500 रुपये की। और नंबर 15 पे पॉलीथीन शीट नंबर 15 पे टर्माइट स्प्रे है, 10 बोतल लगेंगी और 95 रुपये एक बोतल का 5,000 रुपया एक बोतल का रेट है और 50,000 टोटल आपके ये बनते हैं। नंबर 16 पे वाटर पंप बोरिंग है, 1,20,000 रुपये ये लगेगा आपके बोरिंग के। और नंबर 17 पे आपकी सेफ्टी ग्रिल है, 4,35,000 में लगेंगी। नंबर 18 पे चुकाट जिस्ती की है, 2,95,000 में लगेंगी। नंबर 19 पे मेन गेट स्टील है, 2,25,000 रुपये में बनेगा। और नंबर 20 पे लेबर ठेकेदार मिस्त्री मजदूर है, 5,000 टोटल हमारा वो एरिया है। 550 इसकी जो है लेबर पर फुट आ रही है, 27,50,000 रुपये बनेगी। नंबर 21 पे रूफ टाइल रेड कलर की है तो छत पे लगनी है, 18,500 रेट है, 1,66,500 बनेंगे। और चौकीदार की सैलरी है और ये तकरीबन आपका जो है अल्लाह आपका भला करे 1,20,000 रुपये बनेंगे। और बिजली के बिल आ जाएंगे 1,20,000 रुपये में आपके ये बिजली के बिलों में। टोटल अगर ग्रे वर्क के प्रोडक्ट हम देखते हैं तो आपकी जो कॉस्ट आती है 1,69,20,500 आपकी ये टोटल कॉस्ट आ रही है ग्रे वर्क की। अब आपको बताएंगे एक कनाल घर डबल स्टोरी मुकम्मल हम तैयारी करते हैं तो इसके क्या अखराजात आते हैं आपको बताते हैं जी। इसमें नंबर 24 पे आ जाएगी फर्श की टाइल आ जाएगी। ये फर्श की जो टाइल है हमारी 5400 स्क्वायर फुट लग रही है, 290 रुपये रेट है, 15 लाख
66,000 इसके बनेंगे। नंबर 25 पे बाथरूम टाइल्स है। बाथरूम टाइल 2300 स्क्वायर फीट है, 275 पे रेट है, 6,32,500 बनेंगे। और नंबर 27 पे सीढ़ी मार्बल है, 2 सीढ़ी है, 1,25,000 इसके बनेंगे। और नंबर 28 पे किचन मार्बल काउंटर है, 2 किचन है, 75,000 आपका ये बनेगा। और इसकी 2 किचन की 1.5 लाख रुपया कॉस्ट आएगी। नंबर 29 पे टाइल फिक्सिंग लेबर है, 7700 स्क्वायर फुट है, और 100 रुपये के हिसाब से 7,70,000 आपके ये बनेंगे। नंबर 30 पे सीढ़ी की रेलिंग है, 1,190 RFT है, 1,450 रुपये रेट है, 2,75,000 ये लगेंगे। नंबर 31 पे किचन हुड होब है, 2 किचन है, 70,000 एक किचन की है, 1,40,000 लगेंगे। नंबर 32 पे किचन में लकड़ी का काम है, 2 किचन आ रहे हैं हमारे। और इसकी जो है 5,95,000 आपकी ये कास्ट बनेगी। नंबर 33 पे नंबर 33 पे बेडरूम की अलमारियाँ, 5 अलमारियाँ, 90,000 की कॉस्ट है, 4,50,000 आपके ये बनेंगे। नंबर 34 पे बाथरूम की फिटिंग्स है, 6 वाशरूम है हमारे, और ये आपका जो बनेगा 12 लाख रुपये, 2 लाख रुपये के हिसाब से 12 लाख रुपये आपके वाशरूम की फिटिंग का बनता है। नंबर 35 पे पेंट वर्क आ जाएगा डायमंड का, 13 लाख रुपये आपके डायमंड के पेंट की कॉस्ट आती है, उसमें आपकी लेबर भी शामिल है, एक्सटीरियर और इंटीरियर के पेंट भी शामिल है। नंबर 37 पे नंबर 36 पे फॉल सीलिंग एरिया 6,000 स्क्वायर फीट हमारा एरिया, 120 रुपये पर स्क्वायर फीट इसकी कॉस्ट है, 4,80,000 ये बनेंगे। नंबर 37 पे मेन सॉलिड और वुड लकड़ी का है, 1,25,000 का एशवुड का डोर लग रहा है। नंबर 38 पे कमरों के दरवाजे हैं, ये अमेरिकन येलो पाइन के आप दरवाजा लगाएंगे और 45,000 का एक दरवाजे की कॉस्ट आती है, और रेड वारंटी का भी लगा सकते हैं, 8,55,000 के ये बनेंगे। नंबर 39 पे एल्यूमिनियम की खिड़कियाँ, 10 लाख रुपए आपकी एल्यूमिनियम की खिड़कियों की कॉस्ट आएगी। नंबर 40 पे इलेक्ट्रिशियन मजदूरी है, 1,25,000 फिनिशर्स की, और इसी तरह इलेक्ट्रिकल वायर केबल डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड की जो प्राइस है 11,50,000 में आपकी ये चीज़ें आने वाली हैं। नंबर 42 पे लाइट और पंखे हैं, 3,50,000 में आपके ये बनेंगे। नंबर 43 पे टेरेस डोर जाली हैं, टेरेस के डोर हैं जाली वाले डोर हैं, 90,000 में ये बनेंगे। और नंबर 44 के ऊपर है प्लम्बर की लेबर आ जाएगी, 1,10,000 फिनिशिंग वर्क की। और नंबर 45 पे आपके नक्शा बनवाई आ जाएगी, 4 लाख रुपया आपकी सिविल वर्क की ड्राइंग के लिए आपके 4 लाख रुपया लगे, इसमें आपकी 3D एलिवेशन और अप्रूवल ड्राइंग बन जाएगी। और ये टोटल आपका जो खर्चा है 1,22,13,500 बनता है। ये अगर हम टोटल कैलकुलेट करें 1,22,13,500 एक आगे, और 1,69,20,950 रुपये आपके एक आगे। अगर हम इसकी टोटल कैलकुलेशन करें तो 2,91,34,450 रुपये आपके एक कनाल के घर को, ये आप कह सकते हैं कि ए प्लस घर है। अगर आप AA+ में जाएंगे तो आपका थोड़ा महंगा हो जाएगा, वो आपकी प्राइस को 3 करोड़ प्लस में चली जाएगी। तो ये डिपेंड करता है आपके ऊपर कि आपकी फिनिशेस किस तरह की है। हमने एक मीडियम प्लस रेंज रखी है, तो इसको चीज़ों को लगाया है। मुख्तलिफ कुछ चीज़ें आपकी A+ है, कुछ आपकी मीडियम प्लस है। तो ये आप अगर इसको कैलकुलेट करेंगे तो ए ग्रेड की जो कंस्ट्रक्शन है वो आपकी हो जाएगी तकरीबन ऑलमोस्ट 3 करोड़ के अंदर। तो काइंडली बताइएगा आज की वीडियो आपको कैसी लगी है। हमारी वीडियो को एंड तक देखिएगा, मुकम्मल आपको फ़ायदा मिलेगा। जो आप इंफॉर्मेशन लेना चाह रहे हैं आपको वो इंफॉर्मेशन मिलेगी। अपनी दुआओं में याद रखिए और खुशियाँ बांटते रहिए। जज़ाकल्लाह खैर।